السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. کیا حال ہے بھائی جان؟ ٹھیک ٹھاک ہے، شکر ہے اللہ کا. جی الحمدللہ. ٹھیک. اور سنائیں؟ بس کرم ہے اللہ کا. کیا صورتحال ہے؟ کام کی صورتحال بڑی سلو ہے. گاہک کو ہم باہر جا کے ڈھونڈتے ہیں کہ کسٹمر آ جاؤ ہم سے کچھ لے جاؤ، لیکن گاہک کہتا ہے گرمی بڑی ہے، ابھی نہیں رات کو آؤں گا. رات کو آؤں گا آٹھ نو بجے کے بعد جب ہم نے گھر جانا ہوتا ہے. اچھا رومیو بھائی، یہ ہاں جی رومیو بھائی، یہ ہمارے ایک بڑے اچھے دوست ہیں، انہوں نے آپ کو یہ ٹول گفٹ کیا تھا، بلکہ مجھے بھی گفٹ کیا تھا. یہ ایف آر پی یونیورسل ٹول ہے فروگا کا، تو یہ اپڈیٹڈ ٹول ہے. جو آن لائن پہلے اس سے دوستوں کو ملا ہے وہ بیٹا تھا، یہ فل ایکٹیویٹڈ ہے. ابھی یہ دوستوں کے سامنے چلے گا تو لوگوں کو اندازہ ہو جائے گا. جی بالکل، جو میں پہلے بھی ویڈیوز کے اندر عرض کی ہے، یہ جو فری ٹولز جو نئے پرسن ہوتے ہیں نا، جو نئے کام کرنے والے ہیں، ان کے لیے سب سے بیسٹ آپشن یہی ہوتا ہے کہ وہ فری ٹولز کے اوپر کام کریں، کیونکہ ان کے پاس اتنی انویسٹمنٹ تو ہوتی نہیں ہے. جب نیا کام کوئی بھی اسٹارٹ کرتا ہے، کوئی نیا بزنس اسٹارٹ کرتا ہے، بہت چند ایک لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس بے شمار سرمایہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن 70-80% 90% جو لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس سرمایہ کم ہوتا ہے، ڈیوائسز نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، اتنے زیادہ سورس نہیں ہوتے. تو جن کے لیے یہ جو چھوٹے چھوٹے ٹول ہیں جو فری کے اندر آپ کو ملتے ہیں لرن ود عثمان کے اوپر، ٹھیک ہے، تو وہاں سے آ کے آپ ویڈیو کو غور سے پوری کو جب تک آپ واچ نہیں کریں گے تو آپ کو اس کی کوٹیشن کا، اس کے جو ہے افادیت کا کوئی جو ہے نا پتہ نہیں چلے گا. تو اس لیے جب بھی کوئی ویڈیو اپلوڈ کی جاتی ہے ڈیٹیلس کے، اس لیے کی جاتی ہے ہم بھی دوسرے چینلس کی طرح ویڈیو اپلوڈ کر سکتے ہیں، لیکن ہمارا مقصد وہ نہیں ہے کہ ادھر سے اٹھایا، آدھا ادھر سے کٹ کیا، آدھا ادھر سے کٹ کیا، آدھا ادھر سے کٹ کیا، اور 2-3 منٹ کے اندر اندر ویڈیو جو وائنڈ اپ کر دی. نہیں، ہمارا مقصد ہے کہ چلو یار، اگر کوئی چیز ہم آپ کے لیے لے کے آتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پوری انفارمیشن دی جائے اس کے حوالے سے، اس کو یوز کیسے کرنا ہے، یہ ٹول فری ورک کرے گا یا کیسے ورک کرے گا، اس کا کیا طریقہ کار ہے. ٹوٹلی بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ صرف ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، تاکہ ہم لرن ود عثمان اور عثمان بھائی اسی طریقے سے ہم ورک کریں، تاکہ ہمیں جب تک آپ محبت نہیں دیں گے تو کوئی بھی بندہ جو ہے، انسان جو ہے محبت کا بھوکھا ہوتا ہے. اگر آپ اپنا پیار محبت ہمارے ویڈیوز کے لائک دے کے شیئر کر کے، ٹھیک ہے، تو اس کے ذریعے پھر ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ یار ہمارے جو ویورز ہیں، ہمارے جو دیکھنے والے ہیں، ان کو ہماری یہ ویڈیوز پسند آ رہی ہیں، ٹھیک ہے. اس لیے ہم زیادہ سے زیادہ اچھے سے اچھے ٹولس آپ کے لیے لے کے آئیں اور بہتر طریقے سے کام کریں. تو ابھی بھی میں دعوے سے ساتھ یہ کہہ سکتا ہوں کہ ورلڈ وائڈ جتنے بھی چینل ہیں، ٹھیک ہے، کوئی بھی لرن ود عثمان کی طرح کا نالج نہیں پرووائڈ کر رہا، ٹھیک ہے. جی آپ سرچ کر لیں، جتنے بھی چینل آپ کو یوٹیوب پہ ملیں گے، ہر ایک جو ہے نیچے ساتھ ہی لکھا ہوتا ہے یہ پیڈ، ٹھیک ہے، یہ سروس چاہیے تو آپ کو جو ہے نا اس سے رابطہ کر لیں، ٹھیک ہے. تو اس لیے ہمارا ایک ایسا چینل ہے جس کے اندر ٹوٹلی فری، ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہمیں جو فری میں ملی ہے وہ چیز آپ کو بھی فری میں مل جائے، ٹھیک ہے. عثمان بھائی آگے بڑھیں جی اسکول کی طرف. لے دوستو یہ ٹول ہے، یہ دیکھ لیں دوستو. اس سے پہلے آپ نے یہ ٹول ضرور دیکھا ہوگا، لیکن اس میں یہ آپشن نہیں ہوگی. یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ چیز اس میں نظر نہیں آتی ہوگی آپ کو. فل ایکٹیویٹیڈ، یہ کمپلیٹلی فل ایکٹیویٹیڈ ہے. اسکیپ گوٹ اسٹیبل ورژن ہے، یہ کمپلیٹلی اسٹیبل ہے. ہر موبائل کے ساتھ جس کے ساتھ سپورٹڈ ہے اس کے اوپر مکمل کام کرے گا، اور کوئی بھی موبائل آپ کا کرپٹ نہیں کرے گا. تو یہ سب سے اچھی بات جی جی مان بھائی کی ہے، یہ ایکسٹینشن ہے، آپ کو کوئی انسٹالیشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سنگل کلک آپ کلک کریں گے تو آپ یہ جو ہے ٹول ہے ورکنگ کنڈیشن کے اندر آ جائے گا، جس سے آپ کو یہ ٹینشن نہیں ہوگی کہ یار میں ہو سکتا ہے انسٹال کروں تو میری جو ہے ہارڈ ڈرائیو کے اندر بے شمار قیمتی ڈیٹا ہے، جیسے کہ فلیش فائلز ہیں، ٹھیک ہے، بہت سارا ڈیٹا ہے جو آپ کی 7-8-10-20 ایئر کی محنت ہے، ٹھیک ہے، کہیں وہ سارے کا سارا ڈیٹا، ٹھیک ہے، انکرپٹڈ نہ ہو جائے، ٹھیک ہے. تو اس ٹول سے ایسا کوئی بھی افیکٹ نہیں ہونے والا. پھر بھی احتیاطاً جو ہے آپ جو ہے آپ یہ ٹول جو فری کے ٹول ہوتے ہیں آپ ان پی سی کے اندر یوز کیا کریں جو فریش پی سی ہوں، جن کے اندر ڈیٹا ویٹا کچھ بھی نہ ہو، کوئی چیز ایسی نہ ہو کہ جس سے آپ کو یہ خدشہ ہو کہ یار، کیونکہ یہ
एक ऐसे टूल हैं जो एग्जी टूल होते हैं, क्योंकि फ्री के टूल होते हैं, अभी बाद तक हमें भी नहीं पता होता कि ये कोई नुकसान करेगा या नहीं करेगा। जी जी। और हम भी जब यूज करते हैं तो ये फ्रेश पीसी होते हैं, हम डाटा वाले पीसी के अंदर कभी भी इन टूल्स को यूज नहीं करते, क्योंकि डाटा एक मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज होती है। ठीक है, आप जब काम करते हैं किसी भी जगह पे, आपको 7 ईयर 8 ईयर 10 ईयर, तो आपकी वो मेहनत होती है स्टेप बाय स्टेप, वन बाय वन बाय वन आप एक एक फाइल करके डाउनलोड करते हैं, तो वो अचानक एक ऐसा टूल डाउनलोड करने की वजह से, ठीक है, आपका सारा डाटा क्रैश हो जाए तो आपको कितना दुख होगा। हम जो है ये आपसे बेहतर जानते हैं, इसलिए मैं आपको यहाँ पे ये वाजे बता रहा हूँ कि जब भी आप इस तरह के फ्री टूल आपको मिले तो उसको फ्रेश पीसी के अंदर यूज किया करें। अगर आपने यूज करना है उस पीसी के अंदर जिसके अंदर डाटा है, तो वो आपने अपनी जिम्मेदारी से सिर्फ आधे घंटे तक कर सकते हैं, आपने अपने भरोसे के ऊपर करना है, उसकी जो है अगर कोई साइड इफेक्ट होते हैं वो उसकी जो है हम उसके हवाले से कुछ भी नहीं कर सकते। तो इसलिए तो सबसे बेस्ट जो है ऑप्शन है आपके लिए कि आप जब भी ये फ्री टूल यूज करें तो एक फ्रेश पीसी के अंदर यूज करें। जी उस्मान भाई आगे चलें। जी मैं दोस्तों को ये दफा कौन से आगे फास्टबुक और सैमसंग ऑप्शन के अंदर आपको मिलते हैं। मैं ये दोस्तों को बता, आपका माइक म्यूट है। हाँ, मैं ये कह रहा था कि ये देखें हमारे पास ये एंटीवायरस इंस्टॉल है, ये देखें कम्प्लीटली सिक्योर है, ये स्कैंड है जो ये सॉफ्टवेयर है, इसमें किसी किस्म का इन्फेक्शन नहीं है। नहीं तो अक्सर एंटीवायरस कंप्यूटर में होता है, सॉफ्टवेयर चलाएं तो उसकी एग्जी या तो डिलीट हो जाती है या फिर जहाँ से वो रन होता है वो डिलीट हो जाता है। इसको हमने कम्प्लीटली 100% स्कैन किया है ताकि किसी के कंप्यूटर को कोई नुकसान ना हो या ख़तरा ना हो। ये कम्प्लीटली सेव है और ईजी यूज़ करने के लिए है। जी, फिर भी आप जो है इसको, फिर भी आपको ये कहते हैं, हदायत यही देते हैं कि इस तरह के, ये नहीं कि ये तो चलो सेफ है, इस तरह का कोई भी टूल आपको फ्री में मिले तो आप फ्रेश पीसी के अंदर यूज करें। हाँ, अगर आपने यूज करना है तो वो आप देख लें तो कोई आपकी कीमती फाइल डॉक्यूमेंट्स जो है वो कहीं लॉस ना हो जाए, इसलिए उनको पहले सेव करें। ठीक है जी, आगे उस्मान भाई इसके ऑप्शन के ऊपर बात कर लेते हैं। हाँ जी, हमारे पास यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन है, एक है फास्ट फूड मोड और एक है सैमसंग मोड। यानी कि हम यहाँ तो इस टूल के जरिए फास्ट मोड मोड में काम कर सकते हैं या सैमसंग मोड में। पहले हम अपने फास्ट मोड मोड में देख लेते हैं इसमें क्या क्या ऑप्शन है। जी आप बताएंगे कि मैं गाइड कर दूं। जी मैं बता देता हूँ। जी जी आप बता दें। जी जी, फास्ट मोड मोड के अंदर जो देखेंगे आपको बेशुमार कुछ डिवाइसेस के नाम ये आपको दिए जा रहे हैं और कुछ उन्होंने जो है क्वालकॉम दे दिया है, क्योंकि क्वालकॉम सीपीयू के अंदर स्मार्ट डिवाइसेज आती हैं। जी जी, सैमसंग भी आ जाती हैं, एचटीसी भी आ जाती हैं। ठीक है, जितनी भी डिवाइसेज हैं बेशुमार डिवाइसेज, अभी एक एक का नाम लेना तो इम्पॉसिबल है। और जो बंदा काम करता है, जो बंदा जिस फील्ड में होता है, उसको पता है कि ये को मेरे हाथ के अंदर जो डिवाइस है ये मीडियाटेक की है, क्वालकॉम की है, या कौन सी है, तो फास्ट बूट मोड के अंदर, क्योंकि हर डिवाइस के अंदर फास्ट बूट मोड का ऑप्शन अवेलेबल होता है। जी जी, ठीक है ठीक है, तो आप वहां से जाके आपने ये फास्ट मोड एफआरपी है, ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है, ये सिर्फ ऑप्शन, ये टूल है एफआरपी टूल। क्या, कौन सा टूल है? एफआरपी टूल है, एफआरपी। जी एफआरपी टूल है, इससे और आप कुछ भी नहीं कर सकते, आप सिर्फ एफआरपी रिमूव कर सकते हैं। ये एफआरपी का एक बेस्ट और बहुत ही शानदार और स्मॉल और फुल एक्टिव जो है आपके पास वर्जन अवेलेबल है, कोई इसका साइड इफेक्ट नहीं है। ठीक है, हम एंटीवायरस आपके सामने आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, एक्टिव चल रहा है। ठीक है, तो A1 जो है वर्किंग कंडीशन के अंदर है, कोई इंस्टॉलेशन नहीं है, सिंगल क्लिक आप करेंगे तो आपकी ये प्रोग्राम की फाइल टूल ओपन हो जाएगा और वहां से आपको जो है इसकी चीजें यूज करनी। अच्छा, नंबर वन है फास्टबूट मोड चेक, चेक से मुराद के फास्टबूट मोड के अंदर आप डालें तो चेक क्लिक करेंगे तो आप उसकी इंफॉर्मेशन जान सकेंगे, जहाँ पे ये लिखा आ रहा है ना आपको हेलो। ठीक है, तो इस साइड पे आपका ये जो बार होता है, ये स्टेटस बार होता है, कौन सा बार होता है इसमें? स्टेटस बार, ये वाला। जी स्टेटस बार, जहाँ पे आप चेक पे क्लिक करेंगे, फास्ट बूट मोड पे डिवाइस को कनेक्ट करेंगे तो आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी पूरी की पूरी डिवाइस की इंफॉर्मेशन आपकी स्क्रीन के ऊपर आ जाएगी, जहाँ पे हमने रेड बॉक्स बनाया। ठीक है, तो ये स्टेटस बार के अंदर आपको ये पता चल जाएगा इसके अंदर वर्जन कौन सा है, ये मॉडल कौन सा है, ये मोबाइल कौन सा है, ठीक है, सिक्योरिटी लेवल कौन सा है। ठीक है, हर चीज आपको डिटेल से यहाँ से मिल जाएगी। ठीक है, सेकंड ऑप्शन है स्पेडेटम। ठीक है, तो ये सीपीयू है। ठीक है जी जी, ये सीपीयू है। तो स्पेडेटम, अगर आपके पास कोई सीपीयू है तो उसको आप फास्ट मोड में लेके जाएं, स्पेडेटम पे क्लिक करें। ठीक है, स्टार्ट पे क्लिक करें,
उसके अंदर भी आप प्रेफर भी रिमूव कर सकेंगे। जो थर्ड ऑप्शन आ रहा है हमारे पास वो लेनोवो कंपनी का है, ठीक है। लेनोवो को आप पासवर्ड मोड में ले जाएं और यहाँ पे आप कनेक्ट करें और आप आसानी से फर्क रिमूव कर सकते हैं। फोर्थ ऑप्शन हमारे पास आ रहा है क्वालकॉम का, ठीक है। जो क्वालकॉम डिवाइस है उसके अंदर अगर पासवर्ड मोड अवेलेबल है तो आप उसके अंदर से भी जाके आप एफआरपी रिमूव कर सकते हैं इस टूल के जरिए, ठीक है। आगे हमारे पास फाइव ऑप्शन है एसुस, ठीक है। एसुस ये बहुत कम यूज होने वाले डिवाइसेज हैं, क्योंकि ये चाइनीज डिवाइसेज होती हैं और ये ज़्यादातर फिलिपीन, इंडोनेशिया, ठीक है, चाइना, इंडिया, पाकिस्तान, इस तरह की कंट्रीज के अंदर आपको कम मकदार के अंदर देती हैं। अगर किसी के पास आ जाए तो वो फास्टबोर्ड मोड के अंदर कनेक्ट करके तो अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। आगे हमें जो है सिक्स नंबर पे जो हमें डिवाइस मिल रही है वो एसर है, ठीक है। अभी ये नहीं कि एसर के लैपटॉप भी होते हैं तो आप लैपटॉप को कनेक्ट करके तो एफआरपी रिमूव करना शुरू हो जाए, ठीक है। नहीं, ये डिवाइस है एसर, ठीक है, एसर मोबाइल है, ठीक है। तो एसर जो मोबाइल है उसको आप फास्टबोर्ड मोड के अंदर कनेक्ट करके तो अपनी एफआरपी निकाल सकते हैं। जो हमारे पास सेवन ऑप्शन है वो है एडीबी। आप फास्टबोर्ड मोड के अंदर कनेक्ट करें, माइक्रोमैक्स ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप क्लिक करेंगे स्टार्ट के बटन पे क्लिक करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली ही आपकी पहले एडीबी अनेबल करेगा, ठीक है। जब एडीबी अनेबल होगी तो जब एडीबी आपकी अनेबल हो जाएगी तो फिर आप इस टूल से क्या दुनिया के किसी भी टूल के साथ जाके आप अपनी एफआरपी आसान तरीके से रिमूव कर सकते हैं। आगे हमें एट नंबर पे जो डिवाइस मिल रही है वो है एचपीसी, ठीक है। एचपीसी एक मारूफ डिवाइसेज है और वर्ल्ड वाइड यूज होने वाली डिवाइसेज है। इसके अंदर पासवर्ड मोड ऑप्शन अवेलेबल होता है और आप इसके पासवर्ड मोड के अंदर कनेक्ट करके एफआरपी जो है रिमूव कर सकते हैं। सबसे पहला जो आपने काम करना होता है वो चेक इनफो, आपने लाजमी पहले सब ये जो डिवाइसेज हैं इनमें से अगर कोई आती है तो आपने इसकी इंफॉर्मेशन लाजमी लेनी है और उसके दो तीन स्क्रीन शॉट लेके आपने सेव करने को, कोई अगर साइड इफेक्ट होता है डिवाइस को तो आप उसको आसानी से रिकवर कर सकें। आगे हमारे पास नाइन नंबर पे ऑप्शन मिल रहा है तो सबसे अच्छी बात है ये देखें कि एक्जमी के जो मोबाइल हैं ओल्ड मेथड वाले, ठीक है, जो ओल्ड जिनके अंदर वर्जन यूज हुए हैं, ठीक है, पासवर्ड मोड के एग्जाम के साथ उन्होंने मेंशन किया है, क्योंकि आज तक लोग हमारे परेशान हो जाते हैं। अभी भी कुछ लोग जो है वीडियोस की कमेंट सेक्शन के अंदर जाके ये बोलेंगे, इसलिए यहाँ पे उन्होंने देखिए टूल वालों ने वाजह लिख दिया कि ओल्ड मेथड, ओल्ड जो डिवाइसेज हैं, ओल्ड मेथड वाले डिवाइसेज, ठीक है, वो आप इसके अंदर से एफआरपी रिमूव कर सकते हैं। आगे हमें 10 नंबर पे जो डिवाइस मिल रही है वो जो है वो डिवाइस मोटोरोला है, ठीक है, मोटोरोला, ठीक है। इसको पासवर्ड मोड के अंदर भी करके आप एफआरपी रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। ये कौन सी डिवाइस है, जी हेलो, ठीक है, आगे जी यूरोपिया आ गया, ये एक पुराना मोबाइल सेट है जी, ये यूरोपिया, ये मैंने तो 8-9 ईयर के अंदर ये डिवाइस नहीं देखी, पहले जो का नाम सुन रहा हूँ, ठीक है। तो इसके अगर ये डिवाइस किसी के पास आती है तो आप पासवर्ड मोड के अंदर कनेक्ट करके अपना जो है एफआरपी का प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर सकते हैं। आगे हमें जो है लास्ट ऑप्शन जो मिल रहा है कि अगर आपकी डिवाइस पासवर्ड मोड में चली गई है तो आपने आप कहते हैं कि आप इसको कस्टमर कहता है कि मुझे नहीं करवाना, मेरे वापस दे दें, ठीक है, आप डील नहीं डन होती, ठीक है। बात करते हो तक जब आप कनेक्ट करते हो पीसी से तो कस्टमर का बाद में माइंड चेंज हो जाता है, तो वो कहता है कि मैं इतने में नहीं करवाऊंगा, इतने में कल, तो आप कहते हो कभी तो मैंने इसको कनेक्ट कर चुका हूँ, ठीक है। तो फिर आप वन क्लिक के साथ एग्जिस्ट पे क्लिक करेंगे, स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो वापस वो नॉर्मल कंडीशन के अंदर चली जाएगी, उसी कंडीशन के अंदर रहेगी, कोई असर भी रिमूव नहीं होगी, ठीक है, जिसका ये बेनिफिट आपको हो सकेगा, ठीक है। ये था पासवर्ड मोड ऑप्शन। नेक्स्ट ऑप्शन उस्मान भाई आपको बताएंगे सैमसंग के अंदर आप क्या क्या काम कर सकते हैं। जी उस्मान जी, जी मैं बताता हूँ, सिर्फ एक मिनट सबर कर दे, मैं ना जरा एक क्लिक कर लू, जी शुरू हो गया जी। सैमसंग में पहले हमने पोर्ट को सिलेक्ट करना है, सैमसंग की एफआरपी निकालने के लिए डाउनलोड मोड में लगाना है या उसमें लगाना है, उसका नाम क्या है, करके। अच्छा सुमान भाई, यहाँ पे मैं आपको, यहाँ पे मैं व्यूवर्स को बताता चला जाऊँ कि ये कॉम्पोर्ट तो अलग एक बात है, ठीक है, उसके नीचे आपको अगर ये जरा अंडरलाइन करें, ठीक है, वहाँ पे उन्होंने मेंशन किए हुए हैं, ठीक है, इंटर डाउनलोड मोड, सॉफ्ट फिक्स,
रिमूव एफ आर पी, रिमूव एफ आर पी ए टी पी और फैक्ट्री रीसेट, ठीक है। तो इसके अंदर देखें कि कौन, जो सैमसंग जो भी बंदा है उसको तो इतना नॉलेज तो उसके पास होगा कि सैमसंग जो डिवाइस है कि उसको आप इस टूल के जरिए से आप जो है नॉर्मल कंडीशन के अंदर कनेक्ट करेंगे तो आप डाउनलोड मोड के अंदर लेके जा सकते हैं। सही कह रहे हैं। तो सबसे पहले आपको ये अंदाजा होना चाहिए कि आप करना क्या चाहते हैं, डाउनलोड मोड में लेके जाना चाहते हैं, सॉफ्टवेयर सॉफ्ट ब्रिक जो हो जाता है। अच्छा, तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन की उस्मान भाई आपने जरूर बात करनी है और बड़ा ध्यान से बात करनी है। थर्ड ऑप्शन है रिमूव एफआरपी। यहाँ पे वो लोग थोड़े से कंफ्यूज होंगे कि रिमूव एफआरपी के नीचे ये देखिए कि आपको ऊपर मिल रहा है कि कॉम पोर्ट जब आप डाउनलोड मोड पे कनेक्ट करेंगे तो आपकी कॉम आ जाएगी, नीचे आपको मॉडल मिलेंगे। तो ये मॉडल वो हैं जो ओल्ड हैं। सही कह रहे हैं, ठीक है। अभी जरा मॉडल लिस्ट इनको जरा व्यूवर्स को बता दें ओपन करके। ये मॉडल हमारे पास काफी लंबी लिस्ट है, इसमें काफी, ये देखे लिस्ट है लंबी चौड़ी, 930, 925। अच्छा, यहाँ पे मैं ये अर्ज कर दूं कि ये वर्क करेंगे 6.0.1 तक, ठीक है। 6.0.1 तक। और सब इसके अंदर एक चीज का और ख्याल रखना है, 6.01 तक वर्जन तो सेम हो सकते हैं, सिक्योरिटी लेवल सेम नहीं हो सकते। तो इसलिए आपका सिक्योरिटी लेवल अगर अपडेट होगा तो ये अटक जाएगा आपके इनक्रिप्टेड के ऊपर आ जाएगा, ठीक है। ये डिवाइस इनक्रिप्टेड हो जाएगी क्योंकि आपका जो सिक्योरिटी लेवल पैच है वो अपडेट है, ठीक है। तो फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है सॉफ्टवेयर फिक्स का। जी जी, ये वाली मैं निशान लगा देता हूँ दोस्तों को, बता देता हूँ। अगर आप इसके अंदर से मॉडल सेलेक्ट करने के बाद डाउनलोडिंग मोड के अंदर जाने के बाद आप, ठीक है, आपकी डिवाइस जब आप एफआरपी रिमूव करते हैं उधर से क्या आता है कि ऑप्शन जो है रिमूव कर देता है, तो जब ऑन होती है डिवाइस तो ऊपर लिखा आ जाता है इनक्रिप्टेड, ठीक है। ये अक्सर जो है ना, हम जो है कुछ ऐसे टूल्स से जो फ्री टूल्स से जिनके साथ एफआरपी निकालते थे तो फिर वहां पे सॉफ्टवेयर जो है ना ब्रेक हो जाता था, जी जी, ठीक है। तो इसके अंदर सॉफ्ट फिक्स का ऑप्शन है, उस ऑप्शन को यूज करके आप जब क्लिक करेंगे, स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो आपकी डिवाइस नॉर्मल कंडीशन के अंदर आ जाएगी, जो एरर था वो फिक्स हो जाएगा। अच्छा रोमियो भाई, वो सॉफ्टवेयर फिक्स को हम डीआरके एरर भी कह सकते हैं ना? जी, डीआरके एरर भी कह सकते हैं। और इनक्रिप्टेड डीआरके एरर उस्मान में थोड़ा सा डिफरेंट होता है। अच्छा, वो ये है कि वो आपकी डिवाइस ऑटोमेटिक रिकवरी मोड के अंदर चली जाती है, ठीक है। बिल्कुल, ये थोड़ा सा हटके होता है, ठीक है, क्योंकि इसका ये है कि जब आप कभी आप डाउनलोडिंग मोड में करते हैं तो आपने कभी फ्लैशिंग करते हैं ना, जी जी, जब आप फाइल फ्लैश करते हैं तो फाइल दरमियान में स्टक हो जाती है, फेल कर देती है। तो आपको पता है कि जब आप स्क्रीन ऑन करते हैं तो इनक्रिप्टेड लिखा हुआ आ जाता है, जी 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 जी, ठीक है। तो ये ऑप्शन वहां पे यूज होगा, सही हो गया। तो ये वाला वो ऑप्शन जो है अक्सर एफआरपी जब हम इन टूल से फ्री टूल से यूज करते हैं तो वो वाला ऑप्शन हमारे पास आ जाता है, प्रॉब्लम आ जाती है। तो इस टूल की मदद से आप वो कर सकते हैं। नीचे ऑप्शन है, बहुत मारूफ ऑप्शन है, रिमूव एफआरपी एडीपी, ठीक है। इसके अंदर कोई मॉडल जो है होना ना होना जरूरी नहीं है, ठीक है, सिर्फ आपकी एडीपी अनेबल होना जरूरी है। अच्छा रोमियो भाई, यहाँ पर ना एक बड़ी यहाँ पर एक बड़ी जरूरी बात है दोस्तों को गाइड करते, लोग दोस्त ये कह रहे होंगे एफआरपी रिमूव और एफआरपी एडीपी रिमूव में क्या फर्क है, कि जब आपने रिमूव एफआरपी करना है तो तब आपने मोबाइल डाउनलोड मोड में लगाना है, ऐसे ही है ना? बिल्कुल। और जब आपका सेट ऑन होगा और उसमें आप एडीबी एनेबल कर लेंगे तब ये सेकंड ऑप्शन यूज करना है। ये दोनों अलग अलग ऑप्शन है, एक जैसी नहीं है ना रोमियो भाई? ये डाउनलोड मोड वाली है और ये जो है ये एडीबी मोड वाली है। जब आपने मोबाइल डाउनलोड मोड में लगा के एफआरपी निकालना है तो रिमूव एफआरपी करनी है। जब आपके मोबाइल सेट ऑन होगा और एडीबी आप एनेबल होगी तो फिर ये सेकंड ऑप्शन यूज करनी है। दोनों में फर्क है। हमारा लास्ट ऑप्शन है। अभी कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि ये कैसे यूज होगा, जी, ये किन डिवाइसेस के लिए यूज होगा। सही, ये फैक्ट्री। अच्छा, ये ऑप्शन जो है ये आपकी ओल्ड डिवाइसेस के ऊपर यूज होगा डाउनलोडिंग मोड के अंदर, जी जी। अक्सर डिवाइस है रोमियो भाई जिनके बटन खराब होते हैं, वॉल्यूम डाउन खराब होता है, होम होता है, ये उनके लिए बड़ी जबरदस्त ऑप्शन है। जी, ये उन डिवाइसेस के ऊपर वर्क करेगा जो कि मसलन एग्जांपल के मैं आपको बताता हूं
ये जैसे S3 मॉडल थे, ओल्ड जी जी मॉडल, ठीक है, 4.4.0, ठीक है, इस तरह के मॉडल, S2+, जो इस तरह के ओल्ड मॉडल आते थे, ठीक है, उसके ऊपर आप ट्राई करेंगे तो ये आपका डिवाइस को फैक्ट्री रीसेट कर देगा, उससे अबव करेंगे तो वो आपने अपने जिम्मेदारी पे करना। दोस्तों देखिए, यहाँ पर आपको टूल देने का मकसद सिर्फ ये होता है कि आप लोग कोई प्रैक्टिस कर सकें। आप एक स्कूल में 10 साल एजुकेशन हासिल करते हैं, आपके पेरेंट पैसे लगाते हैं, आपके टीचर आपको सिखाते हैं और फिर भी आपको जॉब नहीं मिलती, इसमें उनका कसूर है, आपका कसूर है, आपके टीचर का कसूर है, किसका कसूर है? क्योंकि आपने बेसिक सीखा है, एडवांस लेवल पे जाने के लिए फिर एडवांसमेंट सीखनी पड़ती है। हमारी कोशिश होती है आपको बेसिक एजुकेशन दे, बेसिक के बाद उस पर एडवांस लेवल भी आपको दे, लेकिन कुछ लोग कहते हैं एडवांस बताओ, एडवांस चीज़ें बताओ, ये बताओ, लेकिन आप लोग बेसिक सीखते नहीं, एडवांस की आपको बात की समझ नहीं लगती। तो कोशिश करें छोटी छोटी चीज़ों को कैप्चर किया करें, उसको क्लियर करा करें, उसको डिटेल में समझा करें, ताकि बड़ी चीज़ आपके सामने आए, आपको ये समझ लग जाए यार मैंने ये छोटी चीज़ की हुई है, बड़ी चीज़ में फंक्शन सिर्फ याद है, मुझे अंडरस्टैंड करना है। लेकिन सारे लोग कहते हैं ये टूल पुराना है, इसमें ये नहीं है, वो नहीं है। भाई आपको बेसिक का पता नहीं तो एडवांस टूल कहाँ से यूज़ करोगे? अब हमने सी टूल में कितने दोस्तों ने परचेज़ किए हुए हैं, वो कितने कॉस्टली टूल हैं, लेकिन लोगों को चलाना नहीं आता। इलियास बार बार सारे के सिस्टम पे जाके खुद उनको डिवाइस रीसेट करके देता है, फर्क रिमूव कर। क्यों? आपने बेसिक नॉलेज नहीं हासिल किया। बेसिक नॉलेज हम आपको फ्री दे रहे हैं, टूल भी प्रैक्टिस के लिए दे रहे हैं, फिर भी लोग कहते हैं पुराना टूल है, ऐसे है, वैसे है, तो बड़ी दिल आजारी वाली बात होती है। दोस्तों अगर आप किसी को यार पता है क्या है, जी, जो जी। मैं आपको बताता हूँ सी टूल की आप जो बात कर रहे हैं उसके हवाले से मैं बता दूँ, यार जी। कोई भी टूल है, सी टूल है, EFT है, मराइकल थिंडर है, MRT डोंगल है। अभी देखेंगे आप किसी भी कंपनी की कोई डिवाइस बाय करते हैं तो कंपनी वाले आके आपको जो है आके नहीं सिखाएंगे कि ये हमारी डिवाइस है, ये हमारा प्रोडक्ट है, आप इसको इस तरीके से यूज करेंगे मेरे भाई। वो आपके सेंस के ऊपर है कि आपके पास नॉलेज कितना है, आप कितने सेंसेबल हैं, आपका नॉलेज आपका जो इंटर लेवल है वो कैसा है, ठीक है। तो वो आपने खुद सीखना है कि वो ऑप्शन को कैसे यूज करना है, इसके अंदर कौन कौन से ऑप्शन है। मैं पहले भी बार बार मैं ये कहता हूँ, सबसे पहली बात ये होती है कि सॉफ्टवेयर जो है सॉफ्टवेयर के हवाले से, ठीक है, उसके लिए आपको नंबर वन जो है विंडो इंस्टॉलेशन आपकी होनी चाहिए, 100% आपको विंडो इंस्टॉलेशन खुद करना आना चाहिए। क्योंकि अगर आप सॉफ्टवेयर का काम करते हैं तो अगर आपको विंडो इंस्टॉलेशन नहीं आती तो आप जब किसी दूसरे शॉप वाले के पास जाएंगे तो वो आपको एक तो बेइज्जत करेगा, वो बोलेगा तुम कौन सा सॉफ्टवेयर करने वाले हो, तुम्हें एक छोटा सा इंस्टॉलेशन ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना नहीं आता तो तुम मोबाइल के अंदर क्या ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हो। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि आप बेसिक्स जो है अपना ऐसा एडवांस लेवल पे जाके आप करें कि आप आंखें बंद करके भी किसी को बताएं कि यार यहाँ से F2 प्रेस करो, F9 प्रेस करो, बूट में जाएगा, वहां से जाके आप USB को बूटेबल कैसे बनाना है। ये छोटी छोटी चीजें हैं, ये आपके काम आने वाली है क्योंकि ये हमारी फील्ड के साथ लिंक है। अगर हमारी ऑपरेटिंग सिस्टम हमें जो है इंस्टॉलेशन करनी नहीं आती होगी, हमारे पास हम विंडो करप्ट हो जाती है, तो अगर कस्टमर आता है तो आपको विंडो नहीं आती तो फिर आपको वेट करना होगा, ठीक है, आप उसको टाइम दोगे, किसी पर्सन के पास जाओगे, विंडो इंस्टॉलेशन करवाओगे। उसके बाद की बारी जो आती है सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज, वो है मोबाइल सॉफ्टवेयर ड्राइवर, ठीक है। आपको ड्राइवर इंस्टॉलेशन का 100% पता होना चाहिए, ठीक है, क्वालकॉम है, फास्टबूट मोड है, EDL मोड है, ठीक है, हर एक ADB डिवाइसेस हैं, सैमसंग के डिवाइसेस के ड्राइवर हैं, SPD ड्राइवर हैं, ईच एंड एवरी थिंग, जितनी भी जो है डिवाइसेस यूज होती हैं आपको PC के अंदर हर ड्राइवर को अच्छे तरीके से कॉन्फ़िगर करना है ताकि आपके सिस्टम के ऊपर अगर कोई ऑनलाइन अनलॉकिंग करने वाला आए तो वो खुश हो जाए। क्योंकि ऑनलाइन अनलॉकिंग करने वालों के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो आपके आधा आधा घंटा आके आपके सिस्टम के ऊपर आए, पहले वो ड्राइवर इंस्टॉलेशन करें, इंस्टॉलेशन करने के बाद फिर आगे वो अपना प्रोसीजर जो है स्टार्ट करें, ठीक है। इसलिए वो आपको प्राइस हाई देते हैं क्योंकि जब फर्स्ट टाइम किसी भी जो है सिस्टम के ऊपर कोई बंदा जाता है तो वो देख लेता है कि इसके काम करने की नौीयत क्या है, ये बंदे के पास कितना नॉलेज है, वो एक मिनट में पता चल जाता है। सही, तो किसी भी सिस्टम पे जाएगा तो ड्राइवर नहीं होंगे, कोई भी चीज नहीं होगी तो वो बाद में आपको जो है प्राइस भी ज्यादा देगा और दूसरा आपको बोलेगा कि इतना टाइम लगेगा, ठीक है। ये चीज अगर आपकी ड्राइवर इंस्टॉलेशन कंप्लीट होगी, वो आएगा, आप डिवाइस कनेक्ट होगी, वो देखेगा डिवाइस कनेक्ट है, विद इन क्लिक वो जो है अपना काम करेगा और अस्सलाम वालेकुम बोलेगा तो वो जाएगा। नेक्स्ट टाइम वो आप उसको एक मैसेज करोगे वो फौरन आपके सिस्टम पे आ जाएगा। सही बात है। अक्सर दोस्तों को ड्राइवर इंस्टॉल करना नहीं आता, जिसकी वजह से उनसे खुद मोबाइल कनेक्ट नहीं होता, कंप्यूटर पे बड़ी अजीब गरीब सूरत हाल होती है। दोस्तों हम कहते हैं आप लोग बेसिक
और छोटी छोटी चीज़ें सीखे ताकि बड़ी चीज़ जब आए तो आपको काम करने में मज़ा आए, लेकिन आपसे वो बेसिक सी आपको अंडरस्टैंडिंग होती नहीं, आप बेसिक चीज़ को मजाक समझते हैं, छोटा समझते हैं और बड़ी चीज़ आपके काबू नहीं आती, तो फिर कैसे होगा। छोटी छोटी चीज़ों पे प्रैक्टिस किया करें, ज़्यादा से ज़्यादा हाथ सीधा करें ताकि बड़ी और क्रिटिकल चीज़ आए तो आप उसको टैकल कर सकें। हमें साइकिल चलानी आती नहीं, हम मोटरसाइकिल ले लेते हैं, एक्सीडेंट कर देते हैं, फिर मुश्किलात होती है, ऐसी बातें अच्छा होती हैं। पहले भी उस्मान भी कितनी दफा मैं बोल चुका हूँ जी जी, ये हर वीडियो के अंदर ना लोग पूछते हैं आई क्लाउड भाई, आई क्लाउड कोई हलवा थोड़े ही है, उसकी पर क्या हलवा थोड़े ही जो पका के हमने दे देना खा लेना जी। आई क्लाउड के ऊपर हम कौन सी वीडियो, कोई टॉपिक होता है, कोई प्रॉब्लम होती है, कोई कहते हैं आई क्लाउड ओपन कैसे होता है, मेरे भाई आई क्लाउड ऐसे ओपन नहीं होते, ठीक है, उसके लिए एक लंबी कहानी है, लंबा प्रोसीजर है, आपके पास सोर्स होने चाहिए तब जाके ये होते हैं। तो प्लीज इस ऑप्शन को, इस जो है कमेंटों को अवॉइड किया करें कि जो वीडियो है उसके टॉपिक के हवाले से, जो टूल जिसके टूल के ऊपर वीडियो बनी है उस टूल के ऊपर आप बात करें, ठीक है। जब आई क्लाउड का कोई ऑप्शन, हम जो वीडियो चल रही होगी तो वहां पे जाके आप जब कमेंट करेंगे तो आपके कमेंट की कमियत होगी, ठीक है। अगर हम इस टूल के सैमसंग टूल के ऊपर जो है बात कर रहे हैं तो आप बीच में आई क्लाउड को लेके आ जाते हैं तो वो हम इग्नोर करेंगे, आपको कोई रिप्लाई नहीं देंगे क्योंकि आप हमारा वो टॉपिक ही नहीं है। जब तब भी आप हमारी जो वीडियो आएगी आई क्लाउड के ऊपर या आईफोन के ऊपर तो वहां पे अगर आप आई क्लाउड का पूछते हैं तो फिर आपको आप उसके ऊपर आपके कमेंट सेक्शन के अंदर जाके जवाब मिल जाएगा। लेकिन इस तरीके से कि वहां पे हम एमआईटी करके कर रहे हैं या सी टूल कर रहे हैं तो वहां पे आप जो है कुछ कुछ जो है लोग वहां पे आई क्लाउड ये हो गया वो हो गया तो वहां पे तो जो है ना इसका कोई फायदा नहीं होता यार। आपको थोड़ा सा अपने दिमाग से सोचना चाहिए कि यार टॉपिक क्या चल रहा है और मैं इस टॉपिक के हवाले से बात कर रहा हूँ, तो ये थोड़ी सी चीजें जो है ना यार थोड़ा सा गौर कर लिया करें, ठीक है। क्योंकि कमेंट सेक्शन के अंदर आके कुछ बोलना आसान होता है लेकिन हजारों लाखों पर्सन के अंदर, ठीक है, बात करना और उनको एक चीज समझाना ये इतना आसान नहीं होता, ठीक है। फोन पे बैठे हुए मैसेज करके किसी को गाली दे देना या कुछ बोल देना बड़ा आसान है, जब किसी के सामने को आता है तो फिर कांपते हैं, ठीक है, ये क्या हो गया, ठीक है। तो इसलिए ये छोटी छोटी बातें होती हैं। अगर आप अपनी इज्जत बनाना चाहते हो तो पहले इज्जत करना सीखो, अगर आप इज्जत करोगे तो आपको डबल इज्जत मिलेगी, बिल्कुल सही बात। मैंने कल परसों एक कमेंट सेक्शन के अंदर जाकर देखा, मैं जितनी भी वीडियो देखता हूँ तो उसके अंदर हमारी वीडियो टॉपिक अलग होते हैं और बीच में कमेंट अलग होते हैं। भाई सबसे पहले जरूरी बात है, अगर आप चाहते हो कि आपके कमेंट को गौर से पढ़ा जाए और आपको रिप्लाई दिया जाए, उसके लिए आपने ये ख्याल रखना है कि जो टॉपिक हमारा चल रहा है वीडियो के ऊपर, जो हेडिंग चल रही है कि ये टॉपिक की वीडियो है, वही कमेंट सेक्शन के अंदर वो उसके बारे में आप क्वेश्चन करें। इंशाल्लाह आपको जो है, मैं अवेलेबल होऊंगा तो मैं दे दूंगा, उस्मान भाई होंगे तो उस्मान भाई दे देंगे, और ठीक है। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि वीडियो बहुत कम आ रही है, पहले नंबर पर तो अभी मेरे पास इतना टाइम भी नहीं है, मैं तो ठीक है अभी पाकिस्तान में हूँ तो नेट भी आजकल अल्लाह हाफिज़ है, ठीक है। तो ये भी उस्मान भाई से प्यार है, मोहब्बत है, तो आज जो है जूम चल गया तो हमने वीडियो एक बना दी शॉर्ट सी आप सब लोगों के लिए, ठीक है। तो इंशाल्लाह आपसे जल्दी मुलाकात होगी जब वापस ऑन ड्यूटी होंगे तो इससे भी बेहतर बेहतर, क्योंकि मैं अभी कुछ नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर नेट की क्या सूरत हाल है। तो घर के अंदर जब बंदा आता है देश से तो फिर और सिचुएशन होती है, जो बंदे पाकिस्तान रहते हैं वो अलग अलग सिचुएशन होती है। तो इसलिए मेरी तरफ से आप सब लोगों को माजरत, जो भी वीडियो आएगी अभी शार्ट शार्ट आएगी, अभी चाहे महीने के बाद आए या दो महीने के बाद आए, तो बाकी उस्मान भाई की आपको ना वीडियो वक्तन फवक्तन मिलती रहेंगी क्योंकि वो तो ऑन ड्यूटी है। उस्मान भाई जी जी सही कह रहे हैं। अच्छा दोस्तों, आज आपको हमने अल्हम्दुलिल्लाह फगोरा की एक टूल दे दिया है जो कि कम्प्लीटली एक्टिवेटेड है, इससे आपके काफ़ी मोबाइल जो है फास्ट मोड बोर्ड में FRP रिमूव होगी और सैमसंग के काफ़ी मॉडल्स की FRP रिमूव होगी। तो जस्ट आप इसे डाउनलोड करें, यूज़ करें, इस पर प्रैक्टिस करें ताकि कोई नया बॉक्स या डोंगल जब आप लेना चाहें आपको आइडिया हो। अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें और सारे दोस्त रोमी भाई को थैंक्स बोलें ताकि उन्होंने इतना टाइम दिया आपको, और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दिया कर, इससे हमें पता चलता है हमने कोई अच्छा काम किया आपका, आपका या आपका टाइम ज़ाया किया है। अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।